Okay, so good evening everyone, those who came late also. And so we have seen, if we start from the from the first, we have talked about DNA replication, then we have talked about the transcription, then we have talked about translation, both in prokaryotes and eukaryotes. Now we are going to talk about post-translational modification. Post means after, and translational means after the translation. And modification means any kind of changes. So any kind of change in the protein sequence, their structure, their conformations, their chemical modifications. So any kind of changes, any modification, either structurally or chemically, means either three-dimensional structure, their orientation you are going to change, or chemically you are going to modify them. So those are called as post-translational modifications. So whenever you are going to synthesize protein, normally this is the normal process of central dogma, you can call it basic process, where we are having DNA, and this DNA is our genetic information. This is going to be transcribed into messenger RNA. So messenger RNA is having normally all the information for protein synthesis, and accordingly we are going to get protein is going to be synthesized. Whenever you are going to synthesize this particular protein will be in the normal straight chain, or you can call it linear chain of proteins we will have. So, but you know that probably you might have studied, proteins does not exist always in that linear form. Linear means a straight chain, where one amino acid will be joined with another amino acid and another amino acid. So this is a linear chain of amino acids. Proteins normally does not functions also in this linear chain. So proteins need to going to be changes modified into their functional form. And what is the functional forms? Protein normally different types of classification is there for the proteins. You may have on the basis of their functions, on the basis of their structure, on the basis of three-dimensional structures. So here I am going to talk about on the basis of a structure. If you will see protein on the basis of their structures, we are having four different level of a structure, yeah, four different types of a structure you can call it. So we are having primary structure, where amino acid arranged just linearly with each other and they are joined with each other. So this is called a linear structure of amino acid, or it is a primary structure. In this case, two amino acids joined one with the peptide bond. So primary structure of proteins have only peptide bond, no other bonds will be there. Only one kind of bond is going to exist in the primary structure, and that is peptide bonds. Then we are having little bit more complexity in the structures, where this primary structure going to be give us two different ways. Either they are going to form a spiral structure, that is called as alpha helix, or we are going to have a seat like structure. Multiple proteins are going to arrange in the seat like structure. So this is called as beta pleated seat. So when a protein is going to give you a different kind of a structure, like either alpha helix or beta pleated seats, these are called as secondary structure, or 2D structure, or two dimensional structure you can call it. In this case, first amino acid is going to bond with the fourth amino acid. Peptide bonds are already there because it is a primary structure only, so peptide bonds will be there. But the first amino acid is going to bond, in case of alpha helix, first amino acid will bond with fourth amino acid with a hydrogen bond. So in the secondary structure you can see two types of bonds. One is peptide bonds and second one is hydrogen bond. This hydrogen bond was absent in the primary structure. Clear? Okay. Then multiple secondary structure, either alpha helix, beta pleated seat combined together give you a three-dimensional structure, and that structure we are going to call tertiary structure, or 3D, three-dimensional structure, or three-dimensional structure. This is called as tertiary or 3-degree structure.
इन दिस केस यू मे सी डिफरेंट टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स, नॉट ओनली पेप्टाइड बॉन्ड्स, नॉट ओनली हाइड्रोजन बॉन्ड्स, यू कैन सी डाइसल्फाइड बॉन्ड, यू कैन सी बोथ मेनी नंबर ऑफ कोवेलेंट एज वेल एज आयनिक बॉन्ड्स, आयनिक इंटरैक्शंस, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन, वैन डर वाल फोर्सेस, नंबर ऑफ डिफरेंट बॉन्ड्स यू कैन सी इट. सो प्राइमरी स्ट्रक्चर ओनली पेप्टाइड बॉन्ड्स, सेकेंडरी स्ट्रक्चर पेप्टाइड बॉन्ड्स एंड हाइड्रोजन बॉन्ड्स, इन द टर्शियरी स्ट्रक्चर पेप्टाइड बॉन्ड्स, हाइड्रोजन बॉन्ड, डाइसल्फाइड बॉन्ड, वैन डर वाल फोर्सेस, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन्स, नंबर ऑफ थिंग्स. दिस इज वन पॉलीपेप्टाइड. When many number of this tertiary structure combined together, we are going to get a quaternary or 4-degree structure, fourth. So these are the four level of structure we are having proteins. Now, when you have synthesized a protein, that time protein was in this structure. We need to convert this protein into either this structure or this structure so that it will be functional. Because proteins do their functions mostly or almost all the cases in their tertiary or quaternary structures. Protein normally does not do their any kind of function, or they are not functional in primary structure or secondary structures, except few proteins like beta carotene or something else. So we need to do the proper protein folding in the three-dimensional structure. For this proper protein folding, there are different types of proteins are going to involve, different components are going to involve. Those proteins normally we are going to call chaperones. Chaperones. This chaperones I am not going to talk today, this protein folding. So we are having two important types of chaperone systems, that is one is HSP70, heat shock protein 70, and another is chaperone. So that we will talk later on. Today what I am going to talk about, I am going to talk about the modifications, actual modifications, not exactly the folding and other things. So that we will see details. What 4-degree structure I have told you, these are the talk of, here we have all the 4-degree structures, primary structure, secondary structure, tertiary structure and quaternary structure. Now those proteins what we have seen till now, they are going to be different types of modification they are going to have. Sometimes normally protein initially when it was 1-degree structure or primary structure, it didn't had any glycosyl molecules. So this is a chemical modifications where glycosyl molecules or carbohydrate derivatives are going to be associated with the protein. So that is called as glycosylations, where acetyl group will be added. So it is going to call acetylation, where polyethylene glycol molecule will be added. So it is called as PEG glycation. Then we are going to have disulfide bond formation, phosphate group will be added. Many different types of chemical type of modifications are going to happen. Methylation, isoprenylations, splicing, you can have protein digestion, some portion will be removed. So number of different types of modification will be there. Overall, if you are going to classify all those modifications, we can classify the modification of amino terminus, like you can modify amino group, because when you are having a proteins, so one terminus will be amino terminus, other terminus will be the carboxy terminus. So you can modify this amino group, or you can modify this carboxylic group, or you can modify the R groups, wherever R will be there. So these are the different type of modifications. In the last, I will give you a table where we will see which type of amino acid going for which type of modifications. Is it clear? Yahan tak theek hai? Okay. So when we are going to talk about the classification of the protein modification or post translational modifications, we can classify based on the different type of modification, like
first classes, we will talk about other classes also, or one by one we will see it. If you are going to add some chemical group, modification by adding a chemical groups, yeah, you are going to add a chemical moiety. So there one modification is you can add phosphate group. So it is called as phosphorylation, which now just now you have seen it. Second one is called as acetylation. Third one is called as hydroxylation. Fourth is methylation. This is on the basis of you are going to add a specific chemical moiety. Here we are going to add phosphate group, here we are going to add acetyl group, here OH group, hydroxyl group will be added, and here methyl group will be added. So this is one kind of classes. You have another class where we are going to modify by the addition of a complex groups. So complex group or complex chemical moiety will be added, like glycosylation. Many polysaccharide type of molecules or carbohydrate derivatives will be added. So glycosylation, then AMP molecules will be added. Then we are having lipid molecules will be added, lipidation, or you can call it isoprenylation. So these are two classes. Then ye apne likh liya, have you written it? Write down in your notebook. We will see one by one, and a specific type of function means modification will have a specific type of purposes. Probably you, if you remember, when we were talking about the histone molecules modification, that time we have talked about acetylation in the detail. Acetylation is going to change heterochromatin into euchromatin and euchromatin into heterochromatin. For that one we had a specific enzyme that was acetylase, histone acetylase, and for when we want to remove it, that time we have DAC, deacetylase. Then similarly we had seen there also methylation, like H3 methylation, one kind of effect, H4 methylation, different kind of effect. So that was histone was protein only. So this is those type of modifications. But that is, this is the when we were talking about in the histones, that was not the post translational modification, but those chemical modifications normally regulates their functions, because those modifications which we have seen during the histones, that was not the post translational modification, that was their physiological modifications. For the their functions it was going to modify, but these modifications have impart some kind of a specific effect. We will see later on. Then other than these two types, we may have other type of modifications also. A third type of modifications we are having, that is ubiquitination. How many of you are knowing ubiquitin? Anyone has heard about it? Nahi bolenge? I think plant respiration mein substrate aaya tha ki reaction mein, but acche se dhyan nahi aa raha. Okay. अभी मैं यूबीक्यूटिन यस टेल मी यूकैरियोटिक जीन रेगुलेशन में आया था शायद यूबीक्यूटिनेशन यस वहां भी आया था इन ड्यूरिंग हिस्टोन्स भी आया था बट अगर आप नॉर्मली मैं एक चीज बताता हूँ फिर मैं आता हूँ यूबीक्यूटिन पे सो व्हेन यू आर गोइंग टू ऐड यूबीक्यूटिन मॉलिक्यूल्स इन द प्रोटीन्स दैट इज गोइंग टू कॉल यूबीक्यूटिनेशन प्रोटियोलाइसिस इज डिग्रेडेशन ऑफ some part of proteins or the complete protein degradation, so that is called as proteolysis.
डिग्रेडेशन ऑफ प्रोटीन पार्शियली और कंप्लीटली, एंड अनदर वन इज डी एमिनेशन, रिमूवल ऑफ एमीन ग्रुप्स, एमिनो ग्रुप या एमीन कंटेनिंग ग्रुप। ठीक है, अब मैं आपको थोड़ा यूबीक्यूटेशन भी बता देता हूँ, फिर मैं बात करता हूँ डिटेल्स वन बाय वन ऑन दिस वन। यूबीक्यूटेन इज एक स्पेसिफिक मॉइटी। नॉर्मली जब आपका बॉडी में प्रोटीन या सेल्स में प्रोटीन का काम खत्म हो जाता है, वंस प्रोटीन हैव डन देयर फंक्शंस, सो दिस प्रोटीन नीड टू गोइंग टू बी डिग्रेडेड। सो प्रोटीन के डिग्रेडेशन के हमारे पास बहुत सारे रास्ते हैं। एक रास्ता होता है कि इन आर सेल्स वी आर हैविंग ए प्रोटियाजोम कॉम्प्लेक्स, इन आर सेल्स वी आर हैविंग ए कॉम्प्लेक्स दैट इज कॉल्ड एज प्रोटियाजोम। दिस इज ए सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर विच कंसिस्ट ऑफ मेनी प्रोटीन्स एंड सम ऑफ द प्रोटीन विच इज प्रेजेंट विच मेक्स दिस प्रोटियाजोम कॉम्प्लेक्स दे आर हैविंग प्रोटीएज एक्टिविटी। प्रोटीएज एक्टिविटी मीन्स इट कैन डिग्रेड प्रोटीन। तो प्रोटीन को डिग्रेडेशन करने के लिए इस प्रोटीन को इधर से पास आउट होना पड़ेगा, बिकॉज दिस इज ए सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर, सो प्रोटीन इज गोइंग टू पास आउट, इंटर्स फ्रॉम वन साइड एंड कम्स आउट फ्रॉम अदर साइड, एंड बिकॉज सम कंपोनेंट इज हैविंग प्रोटीएज एक्टिविटी सो दे डिग्रेड्स दिस प्रोटीन इंटू स्मॉल फ्रैगमेंट्स और एमिनो एसिड्स, सो प्रोटीन्स आर गोइंग टू बी डिग्रेडेड। सो दिस इज, अब सारे के सारे प्रोटीन, अगर सीधा प्रोटीन आएगा और इधर में चला जाएगा तो दिस इज ए ड्रॉबैक, ये नॉर्मल प्रोटीन भी जा सकता है। तो सेल इसको पता कैसे चलेगा किस प्रोटीन को इंटर करने देना है, किस प्रोटीन को इंटर नहीं करने देना है? इसके लिए प्रोटीन में हम एक टैगिंग करते हैं, प्रोटीन को हम मॉडिफाई करते हैं। तो प्रोटीन के एक टर्मिनस पे हम कुछ यूबीक्यूटीन मॉलिक्यूल को ऐड कर देते हैं। सो वो प्रोटीन वेयर यूबीक्यूटीन इज देयर एट वन टर्मिनस, ओनली दैट प्रोटीन विल गो फॉर प्रोटियोजोमल कॉम्प्लेक्स या फॉर द डिग्रेडेशन। सो यूबीक्यूटीन का प्रोटीन डिग्रेडेशन में भी बहुत बड़ा रोल होता है थ्रू प्रोटियोजोमल कॉम्प्लेक्स। तो उस प्रोटीन को जिसको डिग्रेड होना है थ्रू प्रोटियाजोम, दे नीड टू बी यूबीक्यूटिनाइजेटेड। क्लियर? हाउ मेनी ऑफ यू हैव हर्ड अबाउट MHC 1 and 2? सुना है कभी? यस और नो, कुछ तो बता दीजिए, जो भी अगर आपको आता है तो बताइए, नहीं तो फिर नहीं। MHC इम्यून सिस्टम का एक पार्ट है जिसको हम बोलते हैं मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स, मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स। हमारे सेल्स में, हमारे बॉडी में, ये मेरा सेल है, अब बाहर से कोई प्रोटीन आया, ये बैक्टीरिया है, ये हमारे सेल ने के अंदर में चला गया, या वायरस है जो हमारे सेल के अंदर में चला गया, तो हमारा सेल्स के पास एक सिस्टम होता है। नॉर्मली आप एडेप्टिव इम्यून सिस्टम में देखेंगे, जहाँ टी सेल को हम एक्टिवेट करते हैं या बी सेल को एक्टिवेट करते हैं, वहाँ ये काम करता है। तो जब प्रोटीन आपके सेल्स में जाता है तो इस प्रोटीन को हम डिग्रेड करते हैं और इसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे एक सिग्नल होता है, सिग्नल मतलब एक एंटीना टाइप का होता है, जिस पे हम इस प्रोटीन के फ्रैगमेंट को डिस्प्ले करते हैं सो दैट इस प्रोटीन को रिकॉग्नाइज करे आपका टी सेल। तो ये हमारा मेजर MHC होता है, दिस इज कॉल्ड एज मेजर हिस्टोकॉम्पिटेटिव कॉम्प्लेक्स, जो नॉर्मली इम्यून सिस्टम होता तो तीन तरह का है, बट दीज फर्स्ट टू आर मोर इम्पॉर्टेंट। तो जो भी वायरस पार्टिकल होता है जो आपके सेल्स में होता है, या फिर आपके सेल का अपना प्रोटीन होता है, उसका प्रेजेंटेशन जो हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे करते हैं, मेम्ब्रेन पे करते हैं, दैट इज थ्रू MHC1। सो वायरल प्रोटीन्स एंड सेल्फ प्रोटीन्स, वायरस इन्फेक्टेड सेल्फ प्रोटीन्स आर प्रेजेंटेड ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन विथ द हेल्प ऑफ MHC1। एंड जो बैक्टेरियल प्रोटीन है, कोई दूसरा प्रोटीन है, दे आर गोइंग टू बी प्रेजेंटेड थ्रू MHC2। अब मैं ये यहाँ क्यों बता रहा हूँ, इस प्रोटीन को, जो बैक्टीरिया या वायरस हमारे सेल में आया, उस प्रोटीन को भी हमें डिग्रेड करना पड़ेगा। तो MHC1 पे प्रेजेंट होने के लिए प्रोटीन को प्रोटियाजोम कॉम्प्लेक्स के थ्रू ही डाइजेस्ट करना पड़ता है। सो वी आर गोइंग टू डाइजेस्ट प्रोटीन थ्रू MHC1। तो वहाँ भी यूबीक्यूटिनाइजेशन का रोल होता है ड्यूरिंग योर इम्यून सिस्टम ऑल्सो। ठीक है, वो फिर कभी बात करेंगे डिटेल में। अभी आप ये देख लीजिए, यूबीक्यूटिनाइजेशन हैव मेनी रोल्स,
नॉट ओनली रेगुलेशंस इन द हिस्टोन्स बट प्रोटीन डिग्रेडेशन में भी होता है रोल, प्रोटीन के को मॉडिफिकेशन पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन में भी होता है, इम्यून सिस्टम में भी होता है. सो बहुत सारे काम है. हमारा बॉडी है ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है और सारे एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होते हैं. कि आपके हाथ में अगर पेन हो रहा है ना तो फीवर, बॉडी टेम्परेचर आपके पैर का भी बढ़ेगा, बिकॉज इट इज इन सिस्टमिक इफेक्ट. ठीक है, ओके. सो द पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस रिफर्स टू, इसका मतलब क्या हुआ, एनी काइंड ऑफ चेंजेज, एनी अल्टरेशन इन द एमिनो एसिड सीक्वेंस ऑफ द प्रोटीन आफ्टर इट्स सिंथेसिस. जब आपने प्रोटीन को बना लिया, दैट इज ए प्राइमरी स्ट्रक्चर, उसके बाद आप किसी भी तरह की मॉडिफिकेशन कर रहे हैं. मॉडिफिकेशन सिर्फ स्प्लाइसिंग ही नहीं होता है, मॉडिफिकेशन होता है कि आपने कुछ जोड़ दिया, कुछ घटा दिया, कुछ को चेंज कर दिया, जो सीधा था उसको टेढ़ा कर दिया या स्पाइरल कर दिया. सो एनी काइंड ऑफ चेंजेज, आइदर एडिशन, डिलीशन, केमिकल मॉडिफिकेशंस, स्ट्रक्चरल मॉडिफिकेशंस, उसके बनने के बाद दे आर कॉल्ड एज पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस. इट मे इन्वॉल्व द मॉडिफिकेशन ऑफ एमिनो एसिड साइड चेन, टर्मिनल एमिनो ग्रुप और टर्मिनल कार्बोक्सिल ग्रुप. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप ऑफ, तीन तरह के मॉडिफिकेशंस हुए, या तो एमिनो एसिड के साइड चेन को मॉडिफाई कर दें, या फिर एमिनो ग्रुप को मॉडिफाई कर दें, या फिर हम कार्बोक्सी टर्मिनस को मॉडिफाई कर दें. क्योंकि इतने यही तीन चीज़ होते हैं, एक एंड पे एमिनो ग्रुप, एक एंड पे कार्बोक्सी ग्रुप और बीच चेन में एमिनो एसिड का आर ग्रुप. अब पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन प्रोवाइड कॉम्प्लेक्सिटी टू प्रोटियोम, प्रोटियोम मीन्स ऑल द प्रोटीन्स ऑफ आर बॉडी फॉर डाइवर्स फंक्शंस. जब तक ये पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन होगा नहीं प्रोटीन का, तब तक प्रोटीन फंक्शनल नहीं होगा. तो दिस मॉडिफिकेशंस प्रोवाइड्स द प्रॉपर कॉम्प्लेक्सिटी टू द प्रोटीन्स ऑफ आर बॉडी फॉर देयर डिफरेंट फंक्शंस. एंड दीज मॉडिफिकेशंस, पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस मेनली अकर्स इन द ईआर, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ऑफ द सेल्स, बट समटाइम इट ऑल्सो टेक्स प्लेस इन द गोल्जी बॉडी. सो द लोकेशन इज इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड गोल्जी बॉडी. विच टाइप ऑफ मॉडिफिकेशंस वी आर गोइंग टू डू? सो वी आर कैन मॉडिफाई एमिनो टर्मिनल और कार्बोक्सी टर्मिनल मॉडिफिकेशंस. वी मेक लूज सिग्नल सिक्वेंसेस, मैं आता हूँ सिग्नल सिक्वेंस होता क्या है प्रोटीन में. देन मॉडिफिकेशन ऑफ स्पेसिफिक इंडिविजुअल एमिनो एसिड्स, अटैचमेंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट साइड चेन, दैट इज कॉल्ड ग्लाइकोसाइलेशन, एडिशन ऑफ आइसोप्रिनाइल ग्रुप, दैट इज कॉल्ड लिपिडेशन, लिपिड मॉलिक्यूल ऐड करना, एडिशन ऑफ प्रोस्थेटिक ग्रुप, कुछ एडिशनल केमिकल ग्रुप आप ऐड कर रहे हैं, जैसे एसिटाइलेशन हो गया, मिथाइलेशन हो गया, डिफरेंट थिंग्स हो गया. प्रोटियोलाइटिक प्रोसेसिंग, जहाँ प्रोटीन के बड़ा सा प्रोटीन है, कुछ नॉन फंक्शनल पार्ट है, उसको हमने हटा दिया, डिग्रेड कर दिया, दिस इज कॉल्ड प्रोटियोलाइटिक प्रोसेसिंग. फॉर्मेशन ऑफ डाइसल्फाइड क्रॉस लिंकिंग, प्रोटीन में दो सल्फर 16 मॉलिक्यूल्स है और दोनों को सल्फर से सल्फर को ऐड कर दिया, दैट इज कॉल्ड फॉर्मेशन ऑफ डाइसल्फाइड क्रॉस लिंकिंग. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉडिफिकेशंस. इस मॉडिफिकेशन से फर्क क्या पड़ता है, हाउ इट इज गोइंग टू इन्फ्लुएंस द प्रोटीन्स? तो प्रोटीन के स्ट्रक्चर को मॉडिफाई करता है, इट इज गोइंग टू चेंज द स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन्स, इट प्रोवाइड्स द स्टेबिलिटी टू द प्रोटीन्स, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर, प्रोटीन ज़्यादा स्टेबल हो जाता है बिकॉज नंबर ऑफ बॉन्ड्स बनते हैं. इट इंक्रीजेज और मॉडिफाइज द एक्टिविटी ऑफ प्रोटीन्स, एंजाइम्स, अदर फैक्टर्स. सेल प्रोटीन को एक जगह से दूसरे जगह जाना है, बनाते तो सारे प्रोटीन हम साइटोप्लाज्म में ही हैं, बट अगर उसकी लोकेशन है लाइसोजोम में, उसकी लोकेशन है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, उसकी लोकेशन है माइटोकॉन्ड्रिया में, उसका लोकेशन है ब्लड सर्कुलेशन में, सो दैट डिपेंड्स ऑन दीज मॉडिफिकेशंस ओनली. सो दिस हेल्प्स इन दिस सेलुलर लोकलाइजेशन, प्रोटीन का एक्चुअल डेस्टिनेशन क्या है, कहाँ उसको जाना है, कहाँ जाके उसको अपना उसका फंक्शन करना है. एंड सबस्ट्रेट स्पेसिफिसिटी टू द ऑफ द प्रोटीन्स, कौन सा प्रोटीन किस सबस्ट्रेट के साथ बाइंड करेगा. सो दीज आर द डिफरेंट इफेक्ट्स ऑफ दीज मॉडिफिकेशंस. इसीलिए हम मॉडिफाई करते हैं कि उसकी स्ट्रक्चर चेंज हो जाए, एक्टिविटी बढ़ जाए या इट बिकम्स एक्टिव, उसकी
पर्टिकुलर डेस्टिनेशन पे पहुंच जाए और उसकी स्पेसिफिसिटी इंक्रीज हो जाए। ठीक है यहाँ तक? एनी क्वेश्चन? एनी क्वेश्चन टू एनी वन? सो इफ यू विल से डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉडिफिकेशंस, ये अभी आपको याद करने की जरूरत नहीं है, एक बार हम सारा खत्म कर लेंगे तो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट ऑल दीज टाइप ऑफ मॉडिफिकेशंस। सम मॉडिफिकेशंस आर रिवर्सेबल, सम मॉडिफिकेशंस आर ई रिवर्सेबल। जैसे आप किसी पर्टिकुलर एमिनो एसिड को चेंज कर रहे हैं, डीएमिनेशन कर रहे हैं, एलिमिनेशन कर रहे हैं, तो दैट इज ई रिवर्सेबल। आप प्रोटीन को कट कर रहे हैं, क्लीवेज मीन्स डिग्रेडेशन, प्रोटियोलाइसिस कर रहे हैं, सो दैट इज ई रिवर्सिबल। कुछ मॉडिफिकेशन है जो रिवर्सिबल होते हैं, जैसे फॉस्फेट ग्रुप ऐड करना, एसिटाइल ग्रुप ऐड करना, मिथाइल ग्रुप ऐड करना। सो दीज आर, जो आपने देखा था कि हिस्टोन को जब हमारी ज़रूरत होती थी हमने मॉडिफाई करते थे, जब नहीं ज़रूरत हो हम हटा देते थे, तो दोज टाइप ऑफ मॉडिफिकेशन आर द रिवर्सिबल मॉडिफिकेशंस विच कैन बी रिवर्स बैक टू द नॉर्मल स्ट्रक्चर। सो नॉर्मली आपके सेल्स में आप प्रोटीन को इस तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं कि हमारे सेल्स में प्रोटीन दो तरह का होता है, एक वो प्रोटीन जो साइटोप्लाज्म में बन के सेल के अंदर में ही रहे, दूसरा उस तरह का प्रोटीन जिसकी डेस्टिनेशन सेल्स के बाहर में है, जैसे ब्लड सर्कुलेशन में, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में, डाइजेस्टिव सिस्टम में। तो बहुत सारे एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन्स हमारे पास होते हैं। कैन एनी वन नेम 5 एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन्स जो सेल्स के बाहर में काम करता हो? इम्यूनोग्लोबिन्स, ओके, वन। बट इम्यूनोग्लोबिन्स की लोकेशन प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे भी होती है, राइट? और चार और बताना है आपने? चार और प्रोटीन्स के नाम बताने हैं आपने। क्या क्या? इंसुलिन, इंसुलिन, ठीक है। इंसुलिन का काम सेल्स के बाहर में नहीं होता है, वो ट्रैवल करता है सेल के बाहर के थ्रू, बट अल्टीमेटली जाके प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे बाइंड करता है। ओके सर। कोई पांच प्रोटीन का नाम बताइए जो सेल्स के बाहर में काम करता है, बनता सेल के अंदर में, बनेंगे तो सारे प्रोटीन सेल के बाहर में, अंदर में ही, लेकिन उसका फंक्शन जो है वो सेल के बाहर में है। सोचिए सोचिए। आप खाना खाते हैं? यस सर। खाना खाते हैं, उसको डाइजेस्ट कैसे करते हैं? हाउ यू आर गोइंग टू डाइजेस्ट इट? सर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं गट माउथ में या फिर स्टमक या ओके, इंटेस्टाइन वो में। एंजाइम्स क्या होते हैं केमिकली? केमिकली दे आर प्रोटीन्स, यस सर। ठीक है, वो बनते हैं सेल के अंदर में और डाइजेस्टिव सिस्टम में काम करते हैं, आपके इंटेस्टाइन में काम करते हैं, राइट? यस सर। वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो है नहीं वहाँ, वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर का चीज एरिया है। सो ऑल दी डाइजेस्टिव एंजाइम्स आर द एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम्स जो सेल के बाहर में आके काम करते हैं। एंड सर क्लॉटिंग फैक्टर्स, ऑल द क्लॉटिंग फैक्टर्स, ठीक है। इम्यून सिस्टम, इम्यूनोलॉजी कुछ पढ़े हैं आपने? कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक होता है, इम्यून सिस्टम इम्यूनोलॉजी में ना हमारा एक कॉम्प्लीमेंट सिस्टम होता है जो जो नॉर्मली हमारे ब्लड का पार्ट है, तो उसमें 30 से लेके 35 तक, 33 तक प्रोटीन्स होते हैं। सो 30 to 35 डिफरेंट फैक्टर्स आर गोइंग टू पार्टिसिपेट इन कॉम्प्लीमेंट सिस्टम। सारे के सारे प्रोटीन बनते हैं लीवर में और आते हैं ब्लड सर्कुलेशन में और सर्कुलेशन में जाके काम करते हैं, तो ये सारे एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन्स ही हैं। ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स आपके सारे यही हैं। लिपोप्रोटीन लाइपेज जो आपके सर्कुलेशन में होते हैं, ये सारे एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन्स हैं। ऑल दी डाइजेस्टिव एंजाइम्स आर एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन्स, ठीक है। तो ये सारे एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन्स हैं जो बनते हैं सेल के अंदर में लेकिन काम करते हैं सेल के बाहर में। तो नॉर्मली मोस्ट ऑफ द केसेस
वो सारे प्रोटीन्स जिसकी लोकेशन, जिसकी डेस्टिनेशन सेल्स के बाहर में है, वो उसकी सिंथेसिस नॉर्मली होती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे। हमारे बॉडी में प्रोटीन दो तरह से बनते हैं, एक बनता है फ्री राइबोसोम पे, जो आपने देखा था फोटोग्राफ या ट्रांसलेशन कल, और एक तरह की सिंथेसिस होती है जो हमारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मेम्ब्रेन है, उस मेम्ब्रेन पे राइबोसोम एसोसिएटेड होता है उसके साथ। तो मैक्सिमम प्रोटीन जिसकी लोकेशन सेल्स के बाहर में होती है, उसकी सिंथेसिस उस राइबोसोम पे होती है जो एसोसिएटेड होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ, मीन्स रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे, बिकॉज उसको सेल्स के बाहर जाना है। ठीक है ये? बट ये सब पे लागू नहीं होता है। मैंने बोला मोस्ट ऑफ द केसेस, नॉट ऑल द प्रोटीन्स। अब सो पहला जो हम मॉडिफिकेशन पढ़ने जा रहे हैं, दैट इज प्रोटियोलाइसिस। प्रोटियोलाइसिस एग्जैक्टली इट मीन्स इज वी आर गोइंग टू डिग्रेड द प्रोटीन, वी आर गोइंग टू डाइजेस्ट द प्रोटीन। ठीक है? सो इसको आप इस तरह से भी बोल सकते हैं, दिस इज प्रोटियोलाइटिक डाइजेशन ऑफ द प्रोटीन और डिग्रेडेशन ऑफ द प्रोटीन। सो द मेनी प्रोटीन्स वी आर गोइंग टू सिंथेसाइज, एंड व्हेन यू आर गोइंग टू सिंथेसाइज द न्यूली सिंथेसाइज प्रोटीन्स आर रिलीज इन टू द ल्यूमेन ऑफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एज यू आर गोइंग टू सी हियर। इसमें आप देखिए, जब आपने एक प्रोटीन या तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे बना लिया या फिर साइटोप्लाज्म में बनाया, तो वो आता है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। देयर वी आर गोइंग टू रिमूव सम कंपोनेंट्स। एक तो सिग्नल पेप्टिडेज होते हैं हमारे एंजाइम, दैट रिमूव्स द प्रोटीन सीक्वेंसेस, पेप्टाइड सीक्वेंसेस। जैसे एक एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूं, ये हमारा एक प्रोटीन है, दैट इज कॉल्ड एज प्रो इंसुलिन। इसमें कुछ पोर्सन हम हटाते हैं बाय प्रोटीएजेज। दिस इज वन पोर्सन विच इज कॉल्ड एज सिग्नल सीक्वेंस, रफली 30 to 32 एमिनो एसिड्स का लंबा होता है एंड टर्मिनस पे। मोस्ट ऑफ द प्रोटीन्स में ये सिग्नल सीक्वेंस होता है जो हम बनाते हैं, और ये डिसाइड करता है कि इसको जाना कहाँ है। आप इसको इस तरह से बोल सकते हैं कि सिग्नल सीक्वेंस इज ए काइंड ऑफ टिकट, जिस टिकट पे ये लिखा हुआ होता है कि इस प्रोटीन की जर्नी कहाँ तक है, व्हाट इज द डेस्टिनेशन ऑफ दिस प्रोटीन। ठीक है? वंस दिस प्रोटीन दैट इज गोइंग टू बी डिसाइडेड, दिस इज गोइंग टू बी लॉस्ट। तो इसको डिग्रेड करने के लिए, इसको हटाने के लिए हम करते हैं प्रोटियोलाइसिस। क्लियर? अब ये अगर प्री प्रो इंसुलिन है, इसको हम डिग्रेड सिर्फ सिग्नल पेप्टाइड को नहीं करते हैं, तो सिग्नल पेप्टाइड को पहले हमने डिग्रेड कर दिया, तो वी हैव गॉट दिस प्रो इंसुलिन। इस प्रो इंसुलिन में ये पोर्शन जो आप देख रहे हैं, दिस पोर्शन, ये पोर्शन को भी हम डिग्रेड करते हैं। सो दिस पोर्शन इज ऑल्सो गोइंग टू बी डिग्रेडेड, मीन्स कट स्प्लाइस्ड। सो यहां भी हम प्रोटियोलाइसिस करते हैं। सो दिस इज वन काइंड ऑफ स्प्लाइसिंग ऑफ द प्रोटीन बाय स्पेसिफिक पेप्टिडेजेज एंजाइम। ठीक है यहां तक? तो कुछ केस में हम सिर्फ सिग्नल पेप्टाइड को हटा देते हैं, जो 30 से 32 एमिनो एसिड लंबा होता है, स्पेशली एन टर्मिनस पे, और कुछ केस में हम कुछ और प्रोटीन पेप्टाइड्स को हटाते हैं थ्रू दिस प्रोटियोलाइसिस, सो दैट वी विल गेट द फंक्शनल पार्ट। जैसे आपने अभी इंसुलिन के केस में देखा, जब हम इंसुलिन को सिंथेसाइज करते हैं, तो रफली 108 से 110 एमिनो एसिड लंबा प्री प्रो इंसुलिन हम बनाते हैं, प्री प्रो इंसुलिन। याद रहेगा? व्हाट इज द लेंथ ऑफ प्री प्रो इंसुलिन? रफली 108 टू 110 एमिनो एसिड लॉन्ग, मोस्टली इट इज 108 एमिनो एसिड लॉन्ग। एंड देन वी आर गोइंग टू रिमूव टू स्पेसिफिक पोर्शन फ्रॉम दैट वन। एक तो हम निकाल देते 30-32 एमिनो एसिड लंबा सिग्नल सीक्वेंस, और दूसरा हम निकालते हैं उसमें से सी पेप्टाइड्स, जो आप यहां देख रहे हैं, दिस इज कॉल्ड एज सी पेप्टाइड। तो जब आप इस प्री प्रो इंसुलिन जो 108 एमिनो एसिड का लंबा है, उसमें से 30 यहां से निकाल देंगे तो 70 का बचेगा, उसके बाद रफली 20-25 एमिनो एसिड लंबा ये हटा देते हैं, तो आपका जो फाइनल ये दो टुकड़ा बचा, एक ये टुकड़ा एक ये टुकड़ा, दैट विल बी ज्वाइंड थ्रू डाइसल्फाइड बॉन्ड, जिसमें 51 एमिनो एसिड लंबा होते हैं। सो दिस इज कॉल्ड एज फंक्शनल इंसुलिन। तो वी सिंथेसाइज दिस टाइप ऑफ प्रोटीन्स, बट उसको हम कट करके बनाते हैं इस तरह का इंसुलिन। सो दिस इज थ्रू द प्रोटियोलाइसिस ओनली। ये क्लियर है?
नॉट ओनली इन इंसुलिन, आपके पेनक्रिया सॉरी डाइजेशन में मोस्ट ऑफ द डाइजेस्टिव एंजाइम जो हम बनाते हैं दैट इज इन द पेनक्रियाज, राइट? मोस्ट ऑफ द डाइजेस्टिव एंजाइम्स आर गोइंग टू बी सिंथेसाइज्ड बाय पेनक्रियाज, बट वो सारे एंजाइम पेनक्रियाज में काम नहीं करते हैं, फंक्शनल नहीं होते हैं, बिकॉज दे आर इन द इनएक्टिव कंडीशन। उसको हम बोलते हैं जाइमोजेन। ये टर्म सब लिखते जाइएगा क्योंकि दीज टर्म्स यू नीड टू अंडरस्टैंड। जाइमोजेन मान लीजिए ये हमने प्रोटीन बनाया, एक एंजाइम बनाया जो पेनक्रियाज में बनाया, और उसको हम बोल रहे हैं जाइमोजेन। क्यों बोल रहे हैं जाइमोजेन? बिकॉज इट इज इनएक्टिव नाउ। जब ये प्रोटीन ये एंजाइम पेनक्रियाज से निकल के आएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो वहां पे इस जाइमोजेनिक प्रोटीन में से 2-4 अमीनो एसिड को फ्रैगमेंट आइदर इस एंड से या फिर इस एंड से हम डिग्रेड करते हैं। सो वी आर गोइंग टू रिमूव सम काइंड ऑफ एमिनो एसिड, फ्यू एमिनो एसिड, तो जाइमोजेन बिकम्स एक्टिव एंजाइम्स। ये जो इनएक्टिव था वो हो गया एक्टिव, एंड देन इट इज एबल टू डाइजेस्ट योर फूड पार्टिकल्स लाइक काइमोट्रिप्सिनोजेन, ट्रिप्सिनोजेन, पेप्सिनोजेन। तो पेप्सिनोजेन दिस इज दी जाइमोजेनिक एंजाइम। वंस यू आर गोइंग टू रिमूव सम पेप्टाइड फ्रॉम दिस, सम एमिनो एसिड फ्रॉम दिस वन, सो पेप्सिनोजेन गिव्स यू पेप्सिन। सो दिस इज जाइमोजेन एंड दिस इज द एक्टिव एंजाइम। सिमिलरली ट्रिप्सिनोजेन, दिस इज जाइमोजेन एंड दिस इज गोइंग टू बी डाइजेस्टेड, सम एमिनो एसिड विल बी रिमूव्ड एंड इट विल गिव यू ट्रिप्सिन। सो दीज आर जाइमोजेन्स आर गोइंग टू बी कन्वर्टेड इन टू द एक्टिव एंजाइम बाय प्रोटियोलाइसिस ओनली। समझ में आ गया यहां तक? ओके। एक तरह की प्रोटियोलाइसिस हम करते हैं, जैसे आरएनए स्प्लाइसिंग, अगर आपने याद किया होगा आरएनए स्प्लाइसिंग, तो उसमें हमने क्या किया था कि हमारा कुछ पोर्शन था आरएनए में दैट वॉज इनएक्टिव। सिमिलरली प्रोटीन में भी कभी होता है कि कुछ पोर्शन इनएक्टिव प्रोटीन्स होते हैं, देयर इज इंटरवेनिंग सिक्वेंसेस इन सर्टेन प्रोटीन्स। इस इंटरवेनिंग सिक्वेंस को हम बोलते हैं इंटीन। जैसे वहां इंट्रॉन बोलते थे, यहां हम बोल रहे हैं इंटीन। और जो फंक्शनल पार्ट है दैट इज कॉल्ड एज एक्जीन। सो दिस बिफोर प्रोटीन विल गो फॉर देयर फंक्शनल मॉडिफिकेशंस वी नीड टू रिमूव दिस पोर्शन। तो इसको हटाने के लिए अगेन वी आर गोइंग टू डू प्रोटियोलाइसिस, प्रोटीन डिग्रेडेशन, स्प्लाइसिंग। सो हियर वी आर गोइंग टू रिमूव द इंटीन पोर्शन फ्रॉम द प्रोटीन सीक्वेंस, सो द फाइनली वी विल गेट ओनली एक्जीन पोर्शन। सो एक्जीन पोर्शन विल बी ज्वाइंट टूगेदर एंड दिस विल बी योर फंक्शनल प्रोटीन। सो इंटीन स्प्लाइसिंग या इंटीन रिमूवल इज ऑल्सो ए काइंड ऑफ प्रोटियोलाइसिस ओनली विच अकर्स आफ्टर द प्रोटीन सिंथेसिस। क्लियर? यहां तक क्लियर है सबको? सो दिस वन ऑलरेडी वी हैव सीन इट, दिस इज विच आई वॉज टॉकिंग अबाउट। वी आर हैविंग ट्रिप्सिनोजेन विच इज इनएक्टिव एंड दिस फ्रॉम दिस वन, इसमें से हम 6 अमीनो एसिड लंबा पोर्सन हटा देते हैं दिस पोर्सन, सो दैट इज बाई इंटरोपेप्टिडेज। तो दिस ट्रिप्सिनोजेन कन्वर्टेड इन टू ट्रिप्सिन एंड दिस इज योर एक्टिव प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम। सो ट्रिप्सिनोजेन विच इज कॉल्ड अ जाइमोजेन बिकॉज इट इज इनएक्टिव एंड दिस विल बी कन्वर्टेड टू एक्टिव बाय ए प्रोटियोलाइसिस। सिमिलरली काइमोट्रिप्सिनोजेन विच इज इनएक्टिव, इसमें से कुछ पोर्शन हम यहाँ से फ्रैगमेंटेड करते थे 15 अमीनो एसिड टुकड़ा, सो दिस बिकम्स अल्फा काइमोट्रिप्सिन विच इज एक्टिव। इस अल्फा सॉरी पाई काइमोट्रिप्सिन को हम फिर ऑटोलाइसिस कर देते हैं, सो दिस विल बी अल्फा काइमोट्रिप्सिन दैट इज एनोदर एंजाइम। सो दिस इज वन एंजाइम, इसको हम और फ्रैगमेंट कर देंगे तो यू विल गेट एनोदर एंजाइम। सो बाय प्रोटियोलाइसिस वी कन्वर्ट एंजाइम्स इन टू डिफरेंट एक्टिव फॉर्म्स।
हाँ, ये हमने अभी देखा था कि सम टाइम वी आर गोइंग टू लॉस द सिग्नल सिक्वेंसेज, दैट इज 15 to 30 अमीनो एसिड सिग्नल सिक्वेंसेज एट अमीनो टर्मिनस एंड, जैसे इन प्रोटीन के केस में, इंसुलिन के केस में, बाय प्रोटियोलाइसिस। तो इसका काम है सिर्फ प्रोटीन की डेस्टिनेशन डिसाइड करना कि कहाँ जाना है प्रोटीन को। वंस इट विल बी डिसाइडेड, दिस विल बी ऑफ नॉन फंक्शनल, सो इट विल नीड टू बी रिमूव्ड। तो लॉस ऑफ सिग्नल सिक्वेंस एंड दैट विल बी रफली फॉर ऑलमोस्ट ऑल द प्रोटीन, बिकॉज सभी प्रोटीन में आपको डिसाइड करना है कि उस प्रोटीन की डेस्टिनेशन क्या है। तो सिग्नल सिक्वेंस होता है सभी प्रोटीन के पास, बट इट नीड्स टू बी गोइंग टू बी डिग्रेडेड। ये हुआ नॉर्मल, जो हम प्रोटीन को स्प्लाइस करते हैं, लाइज करते हैं। इसके बाद हम डिफरेंट टाइप के केमिकल मॉडिफिकेशंस करते हैं, आइदर ऑन एमिनो टर्मिनल एंड और कार्बोक्सी टर्मिनल एंड। सो दैट कैन बी लाइक फॉर्मेलेटेड मिथियोनिन, मिथियोनिन एडिशनल एमिनोसिड, समटाइम कार्बोक्सी टर्मिनल एमिनोसिड और एन एसिटाइलेशन विल बी दीज आर द मॉडिफिकेशन, जहाँ मॉडिफाई करते हैं। वन काइंड ऑफ मॉडिफिकेशन इज फॉस्फोरिलेशन। फॉस्फोरिलेशन मीन्स एडिशन ऑफ फॉस्फेट ग्रुप। सो वी आर गोइंग टू एड वन और मोर फॉस्फेट ग्रुप टू द प्रोटीन्स। इस फॉस्फेट ग्रुप ऐड करने का सिग्निफिकेंस क्या है? कुछ प्रोटीन्स होते हैं जहां आपने फॉस्फेट ग्रुप ऐड कर दिया तो उसकी एक्टिविटी बढ़ जाती है, कुछ जगह पे आपने फॉस्फेट ग्रुप ऐड कर दिया तो उसकी एक्टिविटी घट जाती है। सो हमेशा ऐसा नहीं है कि फॉस्फोरिलेशन इज मेकिंग देम एक्टिव, कुछ एंजाइम्स हैं जहां ये एक्टिविटी को कम भी करता है। सो ओवरऑल अगर आपको बोलना है तो फॉस्फोरिलेशन इज गोइंग टू मॉडिफाई दी या चेंजेस दी एक्टिविटी ऑफ द प्रोटीन्स। फॉस्फोरिलेशन इज द एडिशन ऑफ वन और मोर देन वन फॉस्फेट ग्रुप टू द प्रोटीन्स। मेजोरिटी ऑफ द फॉस्फोरिलेशन अकर्स एज ए मैकेनिज्म ऑफ रेगुलेशन ऑफ देयर बायोलॉजिकल एक्टिविटी। अभी मैंने बोला कि किसी की एक्टिविटी बढ़ा देती है, किसी की एक्टिविटी कम कर देती है, सो दैट इज वन काइंड ऑफ रेगुलेशन ऑफ देयर बायोलॉजिकल एक्टिविटी। अगर हम प्रोटीन्स हैं, सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स हैं, डिफरेंट फैक्टर्स हैं या डिफरेंट एंजाइम्स हैं, तो उसकी एक्टिविटी चेंज कर देती है। हमारे सेल्स में कुछ एमिनो एसिड्स हैं जहां फॉस्फोरिलेशन ज़्यादा होता है। सो तीन एमिनो एसिड्स जहां मैक्सिमम फॉस्फोरिलेशन होता है, दैट इज सेरीन, थ्रियोनिन एंड टायरोसिन, जिस पे OH ग्रुप होता है नॉर्मली। सो दे आर गोइंग टू बी मोस्टली गोइंग टू बी फॉस्फोरिलेटेड। सो द हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऑफ सेरीन, थ्रियोनिन एंड टायरोसिन रेसिड्यू ऑफ सम प्रोटीन्स आर गोइंग टू बी मॉडिफाइड। नॉर्मली जब आप फॉस्फेट ग्रुप ऐड कर देते हैं तो इट इंक्रीजेज द निगेटिव चार्जेज ऑन द प्रोटीन्स। सो जैसे ये देखेंगे कि यहाँ हमने फॉस्फेट ग्रुप ऐड कर दिया तो नॉर्मली इट इज गोइंग टू इंक्रीज द निगेटिव चार्ज ओवरऑल ऑन द प्रोटीन्स। इन केस ऑफ मिल्क प्रोटीन, मिल्क में एक तरह का प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट तो आप जानते हैं, लैक्टोज होता है, बट प्रोटीन्स एक होता है जिसको बोलते हैं कैसीन प्रोटीन्स। इट हैज मेनी फॉस्फोसेरीन्स। सो फॉस्फोसेरीन होते हैं विच इज गोइंग टू बी फॉस्फोरिलेटेड इन द मिल्क एंड इन द कैसीन प्रोटीन। सो दैट इज वन ऑफ द एग्जाम्पल वेयर दिस टाइप ऑफ मॉडिफिकेशन अकर्स इन द मिल्क प्रोटीन। देन वी आर गोइंग टू डू द मॉडिफिकेशन ऑफ ए स्पेसिफिक एमिनो एसिड्स वेयर वी आर गोइंग टू एड एक्स्ट्रा कार्बोक्सिलिक ग्रुप, एक्स्ट्रा COOH ग्रुप विल बी एडेड ऑन सम काइंड ऑफ स्पेसिफिक एमिनो एसिड लाइक ग्लूटामेट। कहाँ हम ऐड करते हैं? तो वन एग्जाम्पल इज प्रोथ्रॉम्बिन कंटेनिंग, प्रोथ्रॉम्बिन जो ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर है, दैट प्रोटीन इज गोइंग टू बी एडेड बाय दिस मॉडिफिकेशन वेयर COOH ग्रुप विल बी एडेड, दैट इज गामा कार्बोक्सिलेशन। सो गामा कार्बोक्सी ग्लूटामेट वी आर गेटिंग बाय एडिंग एक्स्ट्रा कार्बोक्सिल ग्रुप। इससे होगा क्या? अगेन इट इज गोइंग टू इंक्रीज द निगेटिव चार्जेज एंड इसके फाइनली जब आप ब्लड क्लॉटिंग पढ़ेंगे तो दिस इज गोइंग टू फॉर्म ए कैल्शियम, हमें चाहिए होता है ब्लड क्लॉटिंग में, सो दिस कैल्शियम इज गोइंग टू फॉर्म ए बॉन्ड विद दिस निगेटिव चार्ज। कैल्शियम इज पॉजिटिव चार्ज एंड दैट बाइंड्स, दैट इज गोइंग टू बी चिलेटेड विद कैल्शियम। तो उसका रोल, इस नेगेटिव चार्ज का रोल ये होता है कि ये कैल्शियम के साथ बाइंड करके ब्लड क्लॉटिंग प्रोसेस को एक्टिवेट करता है। इज इट क्लियर? यस सर।
देन वी आर हैविंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉडिफिकेशंस, जो हमने हिस्टोन के केस में भी देखा था. वी कैन ऐड मिथाइल ग्रुप्स, आइदर वन मिथाइल ग्रुप और टू मिथाइल ग्रुप और थ्री मिथाइल ग्रुप. सो दैट इज कॉल्ड एज मोनोमिथाइलेशन, डाईमिथाइलेशन और ट्राईमिथाइलेशन, विच अकर्स इन मेनी प्रोटीन्स, मेनी मसल प्रोटीन्स, साइटोक्रोम्स. साइटोक्रोम नॉर्मली अगर आप देखेंगे ना, जहाँ आयरन की जरूरत होती है, नॉर्मली आयरन कंटेनिंग प्रोटीन्स को हम साइटोक्रोम बोल सकते हैं. हीम हो गया, कुछ साइटोक्रोम ऑक्सीडेजेज हो गया जो एंजाइम्स हम बनाते हैं. आपके इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में साइटोक्रोम ऑक्सीडेज होता है, साइटोक्रोम सी होता है. सो देयर वी आर हैविंग दिस वन. सो उस जगह पे हमें इस तरह की मॉडिफिकेशन, हम उस तरह के प्रोटीन्स को मॉडिफाई करते हैं. एक प्रोटीन होता है जैसे कॉल एज कैल मोड्यूलिन. कैल मोड्यूलिन इज ए प्रोटीन विच नॉर्मली हमारे साइटोप्लाज्म एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स में होता है और कैल्शियम के साथ बाइंड करता है. सो दिस कैल मोड्यूलिन प्रोटीन इज ऑल्सो गोइंग टू मॉडिफाई पोस्ट ट्रांसलेशनली थ्रू दिस ट्राईमिथाइलेशन एट लाइसिन. सो दिस इज मिथाइल लाइसिन, मोनोमिथाइल लाइसिन. दिस इज डाईमिथाइल लाइसिन वेर यू कैन सी एंड थ्री मिथाइलेशन. देन वी आर गोइंग टू एड ग्लाइकोसाइल मॉलिक्यूल्स. ग्लाइकोसाइल इज ए काइंड ऑफ कार्बोहाइड्रेट. सो जब आपके पास एक प्रोटीन है, प्रोटीन में आप कार्बोहाइड्रेट ऐड करने वाले हैं, सो दिस इज कॉल्ड एज ग्लाइको प्रोटीन. कार्बोहाइड्रेट एसोसिएटेड विथ ए प्रोटीन. अब दो तरह की ग्लाइकोसाइलेशन हमारे पास होती है. एक होता है थ्रू नाइट्रोजन, कि नाइट्रोजन के थ्रू बाइंड करे, और दूसरा होता है थ्रू ऑक्सीजन. सो वेन इट इज गोइंग टू एसोसिएट थ्रू नाइट्रोजन इट इज कॉल्ड एज एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन, एंड वेन इट इज गोइंग टू बी एसोसिएटेड विथ ओ इट इज कॉल्ड एज ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन. मतलब बॉन्ड जो बनेगा प्रोटीन का ग्लाइकोज ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स का, दैट इज मीडिएटेड बाय नाइट्रोजन और ऑक्सीजन. कौन सा अमीनो एसिड बनाता है? एस्पैराजीन जब होगा प्रोटीन में, जिसके साथ बाइंड करेगा, वहां एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन होगा. और जहां सेरीन और थ्रियोनिन बनाएगा, दैट इज ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन. प्लीज राइट डाउन इन योर नोटबुक. आप अपने नोटबुक अगर आप यूज कर रहे हैं तो लिख लीजिए कि एस्पैराजीन गोइंग टू डू एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन एंड सेरीन थ्रियोनिन गोइंग टू इन्वॉल्व इन ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन. ठीक है, जब भी आप एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन करेंगे तो वो होगा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, ये मॉडिफिकेशन होगा. और जब आप ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन करते हैं तो वो उसकी लोकेशन जो है कहां पे ये मॉडिफिकेशन होगा, दैट इज इन द गोल्जी कॉम्प्लेक्स. इसकी जरूरत हम बनाते हैं जब आप किसी डिजीज में पढ़ेंगे, जैसे डायबिटीज पढ़ते हैं, वहां भी इस तरह की ग्लाइकोसाइलेशन बहुत ज्यादा होने लगती है. तो इट इज इसका बेनिफिशियल इफेक्ट भी है और इसका हार्मफुल इफेक्ट भी है. मान लीजिए हमारे पास एक डॉल है, अगर मैंने डॉल को ज़्यादा मॉडिफाई कर दिया, ज़्यादा चेंज कर दिया उसकी फेस को, ज़्यादा प्रोटीन ऐड कर दिया या ज़्यादा चीज़ें ऐड कर, ज़्यादा डेकोरेशन कर दिया, तो नॉर्मली वो अपना आइडेंटिटी लूज कर देते हैं. तो सिमिलरली इफ़ यू आर गोइंग टू मॉडिफाई योर प्रोटीन टू मच, प्रोटीन विल लूज देयर ओन आइडेंटिटी, उसकी अपनी सिग्निफिकेंस कम हो जाती है. सो प्रोटीन मॉडिफिकेशंस हैव बोथ टाइप ऑफ इफेक्ट, पॉजिटिव एज वेल एज निगेटिव इफेक्ट. एडिशन टू द ग्लाइकोसाइल ग्रुप्स टू किसी भी एमिनो एसिड पे ऐड हो सकता है, बट ये तीनों आप याद रखेंगे, एस्पैराजिन, सेरीन एंड थ्रियोनिन. अब यहां देखिए, दिस इज ए काइंड ऑफ कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल, दिस इज ए काइंड ऑफ अनदर कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स. सो यहाँ की जो एसोसिएशन है, दैट इज थ्रू ऑक्सीजन. सो दिस इज कॉल्ड एज ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन. दिस कार्बोहाइड्रेट इज लिंक्ड विद दिस प्रोटीन थ्रू ऑक्सीजन. इन दिस केस दिस कार्बोहाइड्रेट इज लिंक्ड विद दिस प्रोटीन थ्रू नाइट्रोजन. सो दिस इज कॉल्ड एज एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन और दिस इज कॉल्ड एज ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन. सो नॉर्मली सेरीन एंड थ्रियोनिन गोइंग फॉर ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन एंड एस्पैराजीन इज गोइंग फॉर एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन. इसके अलावा एक मॉडिफिकेशन हम करते हैं, जैसे कॉल्ड सल्फेशन, वेयर सल्फेट ग्रुप इज गोइंग टू बी एडेड. अब इसमें आपको जो चाहे टायरोसिन इज गोइंग टू बी डू सल्फेशन, वेयर एक्टिविटी ऑफ टायरोसिन प्रोटीन सल्फो ट्रांसफरेज एंजाइम TPST की रोल है, दिस इज गोइंग टू मॉडिफाई
नॉर्मली मेम्ब्रेन बॉन्ड एंजाइम्स जो होते हैं दैट इज गोइंग फॉर दिस टाइप ऑफ मॉडिफिकेशंस, वो सारे प्रोटीन्स जिसकी डेस्टिनेशन मेम्ब्रेन के साथ हो, मेम्ब्रेन एसोसिएटेड एंजाइम्स। अगर आप सेल सिग्नलिंग पढ़ा होगा, जहाँ हमारा एक एंजाइम होता है साइक्लिक एएमपी, एडिनाइलेट साइक्लेज जो साइक्लिक एएमपी बनाता है, सो दैट इज मेम्ब्रेन एसोसिएटेड एंजाइम्स। सो दे हैर वी आर हैविंग दिस टाइप ऑफ मॉडिफिकेशन। तो टीपीएसटी, नॉर्मली वी आर हैविंग टू टाइप्स ऑफ दिस एंजाइम, टीपीएसटी वन एंड टीपीएसटी टू। यूनिवर्सल फॉस्फेट ग्रुप डोनर इज 3-फॉस्फोएडिनोसाइल एस फॉस्फोसल्फेट। सल्फेट ग्रुप एंड फॉस्फेट ग्रुप कम्स फ्रॉम दिस पी एस पी ए, 3-फॉस्फोसल्फोएडिनाइल 5-प्राइम-फॉस्फोसल्फोफेट। तो इसमें आपको जो इंपॉर्टेंट है दैट इज रिमेंबर दिस वन एंड दिस नेम। मैं लास्ट में बताता हूं आपको किस टाइप की मॉडिफिकेशन का क्या सिग्निफिकेंस है। इसके बाद कुछ मॉडिफिकेशन हम करते हैं आइसोप्रिनाइल ग्रुप। आइसोप्रिनाइल ग्रुप इज नथिंग, इट इज अ काइंड ऑफ लॉन्ग लिपिड मॉलिक्यूल्स जो हम उस प्रोटीन में ऐड करते हैं जिसकी जिसको एसोसिएटेड होना होता है मेम्ब्रेन के साथ, जैसे जी प्रोटीन, रास प्रोटीन, दीज आर दिस इज प्रोटो ऑन्कोजिन्स, लेमिन्स, न्यूक्लियर मैट्रिक्स प्रोटीन, ये सारे प्रोटीन मेम्ब्रेन एसोसिएटेड प्रोटीन्स हैं। तो मेम्ब्रेन एसोसिएटेड प्रोटीन्स में हम जो मॉडिफिकेशंस करते हैं, नॉर्मली वी आर गोइंग टू ऐड देम पोर्शंस ऑफ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, थ्रेड लाइक लिपिड, सो दैट इट विल हैंग विद द मेम्ब्रेन। सो दिस इज ए काइंड ऑफ लिपिड मॉलिक्यूल्स, लिपिड एंटिटी वेर दिस इज गोइंग टू बी एडेड विद द प्रोटीन्स एंड दिस पोर्शंस इज हैंग इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। आप रास प्रोटीन पढ़े होंगे, अगर आपने ग्लूकोज का सिग्नलिंग कास्केट पढ़ा है तो रास, राफ, मैप, मैप ये काइनेज। जी प्रोटीन पढ़ा होगा, अगर आपने ग्लूकागोन हार्मोन की कास्केट पढ़ा होगा वहाँ जी प्रोटीन्स का रोल होता है, या और भी दूसरे हार्मोन्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा प्रोस्थेटिक ग्रुप हम ऐड करते हैं, जैसे आपने प्रोटीन बना लिया, जैसे हमने ग्लोबिन प्रोटीन बनाया एंड ग्लोबिन प्रोटीन में हमें हीम ऐड करना है, सो इट विल बी हीमोग्लोबिन। सो दिस हीम इज कॉल्ड एज प्रोस्थेटिक ग्रुप। कुछ एडिशनल ग्रुप यू विच यू आर गोइंग टू ऐड इन द प्रोटीन सो दैट प्रोटीन्स बिकम्स फंक्शनल, अदरवाइज जब तक हीम ऐड नहीं करेंगे इस ग्लोबिन का कोई मतलब नहीं है, इट इज नॉट ऑफ फंक्शनल। सो ग्लोबिन रिक्वायर्स ए हीम मॉलिक्यूल्स, हीम प्रोस्थेटिक ग्रुप, सो दैट इट विल बी हीमोग्लोबिन एंड देन इट विल बी फंक्शनल। इसी तरह से बायोटीन हम ऐड करते हैं एसिटाइल कार्बोक्सिलेज एंजाइम में, सो दैट दिस एंजाइम विल बी फंक्शनल। प्रॉब्ली दिस इज दी वन ऑफ द लास्ट मॉडिफिकेशन आई थिंक, एक इसके बाद एडिशनल मॉडिफिकेशन होगा। सो दिस इज मिथाइलेशन, वेयर वन कार्बन मिथाइल ग्रुप इज गोइंग टू बी एडेड टू द नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ऑफ एमिनो एसिड साइड चेन। मिथाइलेशन का काम होता है नॉर्मली इट इंक्रीजेज द हाइड्रोफोबिसिटी, सो नॉर्मली मिथाइलेशन इंक्रीजेज द हाइड्रोफोबिसिटी। अब आप एक चीज मुझे बता सकते हैं अगर बताना चाहें तो, कि साइटोप्लाज्म विल, ये मेम्ब्रेन दिस इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन विल हैव मोर हाइड्रोफोबिसिटी और साइटोप्लाज्म विल हैव मोर हाइड्रोफोबिसिटी। प्लाज्मा मेम्ब्रेन बिकॉज लिपिड्स आर देयर। सो इफ वी नीड टू एंड एक डिफिनेशन केमिस्ट्री में पढ़ते हैं लाइक डिजॉल्व्स लाइक, मीन्स सेम नेचर का कंपाउंड एक जगह पे रहेगा। तो अगर मुझे कोई प्रोटीन को मेम्ब्रेन में डालना है तो नॉर्मली आई नीड टू इंक्रीज इट्स हाइड्रोफोबिसिटी सो दैट इट विल बी रेसिस्ट, इट विल बी परसिस्ट देयर, वो वहां रिटेन हो जाए। तो व्हेन यू वांट टू मॉडिफाई ए प्रोटीन फॉर द प्लाज्मा मेम्ब्रेन वी कैन ऐड मिथाइल ग्रुप सो दैट इट विल बी देयर टू इंक्रीज इट्स हाइड्रोफोबिसिटी, वी आर गोइंग टू एड इट। एंड मिथाइल ग्रुप आता कहाँ से है, फ्रॉम सैम एस एडिनोसाइल मिथियोनिन, ये हमने और भी कहीं पढ़ा है सैम एस एडिनोसाइल मिथियोनिन, जहाँ मिथाइल ग्रुप डोनेट करते हैं। कोई बता सकते हैं कहाँ पर है हमने, इन केस ऑफ 7-मिथाइल कैपिंग, वहाँ भी दिस मिथा कैपिंग के टाइम में वहाँ भी मिथाइल ग्रुप आता था सैम से ही।
तो नॉर्मली बायोकेमिस्ट्री में सारे जगह मिथाइल ग्रुप डोनर जो होता है ये सैम ही होते हैं। इसके अलावा कुछ जगह पे हमने हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड करते हैं टू इंक्रीज इट्स हाइड्रोफिलिसिटी, उसकी वाटर सॉल्युबिलिटी बढ़ाने के लिए हम OH ग्रुप ऐड कर देते हैं। एंड मेस्टली 200 एमिनो एसिड्स में से 2 एमिनो एसिड हैं जो नॉर्मली मैक्सिमम जगह पे हाइड्रो इस तरह की मॉडिफिकेशन होते हैं, दैट इज प्रोलीन एंड लाइसिन, मेनली गोइंग फॉर हाइड्रोक्सिलेशन मॉडिफिकेशन। देन समटाइम वी आर गोइंग टू फॉर्म द बॉन्ड्स ऑल्सो, जैसे यहाँ पे एक सिस्टीन मोलिक्यूल्स है, यहाँ पे एक सिस्टीन है, सो दीज टू सिस्टीन्स आर गोइंग टू फॉर्म ए बॉन्ड दैट इज कॉल्ड डाइसल्फाइड बॉन्ड, एंड दिस डाइसल्फाइड बॉन्ड्स नॉर्मली स्टेबलाइजेज प्रोटीन स्ट्रक्चर, एंड ये होता है ओनली टर्सरी स्ट्रक्चर में या क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर में, प्राइमरी एंड सेकेंडरी स्ट्रक्चर में ये आपको डाइसल्फाइड बॉन्ड नहीं मिलेगा। अब एक चीज देखते हैं, हमारे एमिनो एसिड्स में जो हमारे पास 20 एमिनो एसिड्स है, दो तरह के एमिनो एसिड है हमारे पास जिसके पास सल्फर होता है इस तरह का, एक होता है मिथियोनीन होता है, एक होता है सिस्टीन। कोई बता पाए, कैन एनी वन विल टेल मी वाई ओनली सिस्टीन फॉर्म्स डाइसल्फाइड बॉन्ड, वाई नॉट मिथियोनीन, वाई मिथियोनीन डज नॉट फॉर्म्स डाइसल्फाइड बॉन्ड, सिस्टीन बनाता है मिथियोनीन नहीं बनाता है, क्यों? नहीं अब मैं बताता हूं, ये हमारा सिस्टीन है, सिस्टीन में जो होता है सल्फर ग्रुप जो होता है वो इस तरह का होता है, टर्मिनस लास्ट पोर्शन पे SH होता है इस तरह से, जैसे हमारा टर्मिनस पे OH होता है ना इस तरह से, इसको बोलते हैं सल्फ हाइड्रिल ग्रुप। एंड मिथियोनिन में जो सल्फर होता है ना दैट इज इन बिटवीन, दैट इज थायोस्टर, दिस इज सल्फहाइड्रिल एंड दिस इज थायोस्टर, एक सल्फहाइड्रिल ये है, दूसरा सिस्टीन यहाँ है जिसका सल्फहाइड्रिल ये है, तो दिस सल्फहाइड्रिल एंड दिस सल्फहाइड्रिल इज वेरी इजिली गोइंग टू रिमूव दिस हाइड्रोजन एंड फॉर्म्स ए बॉन्ड। तो सिस्टीन का जो सल्फहाइड्रिल ग्रुप है सल्फर है दैट इज वेरी एक्टिव, सो टू सल्फहाइड्रिल फ्रॉम टू सिस्टीन गोइंग टू ज्वाइन टूगेदर बाय फॉर्मिंग ए डाइसल्फाइड बॉन्ड। इस मिथियोनिन का जो सल्फर है वो बीच में होता है, कुछ मॉलिक्यूल्स यहाँ हैं कुछ कंपोनेंट्स यहाँ हैं, सो दिस इज कैन बी केमिकली वेरी लेस रिएक्टिव, तो इसीलिए ये नॉर्मली डाइसल्फाइड बॉन्ड नहीं बनाते बिकॉज ये बीच में है, लेस रिएक्टिव है, सिस्टीन ही डाइसल्फाइड बनाता है दैट बिकॉज इट्स सल्फहाइड्रिल ग्रुप इज वेरी एक्टिव। ठीक है, दिस इज सुमोलेशंस वेयर नॉर्मली यूबिक्यूटिन रिलेटेड मॉडिफिकेशंस वी आर गोइंग टू परफॉर्म, सो दिस इज ओवरऑल ऑल द मॉडिफिकेशंस विच वी आर गोइंग टू डू, फॉस्फोरिलेशंस, एड फॉस्फेट ग्रुप, ग्लाइकोसाइलेशंस, आइदर एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन और ओ लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशंस, यूबिक्यूटिनेशंस, सुमोलेशंस, डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्मेशंस, एसिटाइलेशंस, आइसोप्रिनाइलेशन और लिपिडेशंस, मिथाइलेशंस, मोनो डाई ट्राई मिथाइलेशंस, हाइड्रोक्सी मिथाइलेशंस, इसमें जो नहीं लिखा है दैट इज प्रोटियोलाइसिस। ठीक है, दिस इज अगेन सेम थिंग, ऑल द केमिकल मॉडिफिकेशंस ओनली। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, व्हाई वी आर डूइंग ऑल दीज मॉडिफिकेशंस, तो जो पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस हम करते हैं इसमें कोई भी टेम्पलेट नहीं चाहिए होता है, पहला ये हम प्रोटीन बनाने के बाद करते हैं, और वी डोंट रिक्वायर एनी काइंड ऑफ टेम्पलेट, एनी जीन टेम्पलेट इज नॉट रिक्वायर्ड, ये नॉर्मली हम करते हैं प्रोटीन की फंक्शंस रेगुलेट करने के लिए, प्रोटीन्स की फंक्शंस को इंक्रीज करने के लिए और उसको एक्टिवेट करने के लिए, एंड दे आर गोइंग टू कॉज चेंजेस इन द प्रोटीन्स एक्टिविटी, देयर लोकेशंस एंड देयर इंटरैक्शन विथ अदर प्रोटीन्स। अब आप ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए बिकॉज दिस इज समथिंग स्पेसिफिक प्रोटीन विथ द एग्जाम्पल्स, कि प्रोटीन की फोल्डिंग को हम इंक्रीज करते हैं बाय ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस, जैसे लेक्टिन प्रोटीन्स हैं, इट इज कॉल्ड कैलनेक्सिन बाइंड्स टू ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन्स एंड हेल्प इन द प्रोटीन फोल्डिंग,
आपके पास सीधा प्रोटीन था, उसको हमने फोल्ड कर दिया. सो देयर मॉडिफिकेशन एडिशन ऑफ ग्लाइकोसाइल मॉलिक्यूल्स हेल्प देम इन दी थ्री डायमेंशनल मॉडिफिकेशन. इट इंक्रीजेज द स्टेबिलिटी ऑफ द प्रोटीन्स. सो ग्लाइकोसाइलेशन और डिफरेंट बॉन्ड फॉर्मेशन डाइसल्फाइड बॉन्ड्स इंक्रीजेज इट्स स्टेबिलिटी. इट हेल्प्स इन द प्रोटेक्शन ऑफ प्रोटीन्स. सो वेन यू आर गोइंग टू क्लीव द प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स बाय ब्लॉकिंग एट क्लीवेज साइट इट हेल्प्स इंक्रीजेज द इट्स प्रोटेक्शन. जैसे मैं आता हूँ पेनक्रियाज पे आके बता देता हूँ इसके बाद एग्जाम्पल. प्रोटीन की सॉर्टिंग और उसकी ट्रांसलोकेशन की, किस प्रोटीन को कहाँ जाना है डेस्टिनेशन डिसाइड करने के लिए. सो इफ योर प्रोटीन इज फॉस्फोरिलेटेड विद द मैनोज फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल्स है प्रोटीन में, तो उस प्रोटीन को सिर्फ लाइसोजोम में जाना है. तो किस प्रोटीन की डेस्टिनेशन कहाँ होगी, दैट ऑल्सो डिसाइडेड बाय दिस मॉडिफिकेशन. सो अगर आपसे पूछा जाए कि वट इज वन कैरेक्टरिस्टिक फीचर फॉर ऑल दोज प्रोटीन विच इज गोइंग टू रीचिंग टू द लाइसोजोम, इट इज फॉस्फोरिलेटेड कार्बोहाइड्रेट मैनोज. इट रेगुलेट्स प्रोटीन्स एक्टिविटी. बहुत सारे प्रोटीन्स हैं हमारे बॉडी में जो फॉस्फेट ग्रुप ऐड होने से एक्टिव होते हैं और फॉस्फेट ग्रुप हटाने से इनएक्टिव होते हैं. जैसे ग्लिसरॉल काइनेज, ग्लिसरॉल फॉस्फेटेज, सॉरी ग्लिसरॉल बोल रहे हैं, सॉरी जस्ट वन सेकेंड, ग्लाइकोजन फॉस्फोरिलेज, ग्लाइकोजन सिंथेज, दीज टू इंजाइम्स आर गोइंग टू बी एक्टिवेटेड एंड डीएक्टिवेटेड बाय फॉस्फेटेज इंजाइम. एसिटाइलेशंस जो हमने हिस्टोन में देखा था, जहाँ प्रोटीन प्रोटीन इंटरैक्शन से प्रोटीन की स्टेबिलिटी को हमने चेंज किया था. देन सेल सिग्नलिंग में वेयर मेनी हॉर्मोन्स प्रो इंजाइम्स विल बी कन्वर्टेड टू एक्टिव फॉर्म्स. सो ओवरऑल इफ यू दे दिस इज गोइंग टू इंक्रीज द इफेक्टिविटी फंक्शनैलिटी देयर लोकेशंस देयर स्टेबिलिटी ऑफ द प्रोटीन्स. सो पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस हैव मेनी एक्टिविटीज. आफ्टर दिस मॉडिफिकेशंस ओनली योर प्रोटीन्स आर गोइंग टू बी एक्टिव या फंक्शनल. अदरवाइज जस्ट आफ्टर ट्रांसलेशन प्रोटीन्स आर नो यूज, बिकॉज वो किसी काम का नहीं होगा, बिकॉज इट इज नॉट गोइंग टू बी फंक्शनल. सो दिस इज ऑल अबाउट द पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस. नाउ इफ यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस.